हे गाइस, कैसे हैं आप लोग। आज की इस वाली वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप लोग बीजीएमआई के अंदर अपना हेडशॉट साउंड इफेक्ट सेटिंग को कैसे ऑन कर सकते हैं। सो किसी भी बंदे के जब आप लोग हेड पर या फिर हेलमेट पर बुलेट्स मारोगे तो उसका साउंड आने वाला है। तो इसे किस तरह से ऑन करते हैं, सबसे पहले आपको सेटिंग्स में जाना है, एडवांस कंट्रोल्स के अंदर जाना है, तीसरे नंबर पर देखना है हेडशॉट। यहाँ पर आपका लिख कर आएगा, इसको ऑन कर देना, इनेबल कर देना। अब गाइस आप किसी भी बंदे के हेड पर या फिर हेलमेट पर गोलियां लगाओगे तो भाई उसका साउंड आने वाला है दोस्तों। तो इस तरह से आप लोग हेड शॉट साउंड इफेक्ट सेटिंग को ऑन कर सकते हैं बीजीएमआई के अंदर दोस्तों।